الحمد لله الذي يبدأ الأفلاك والأرضين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه المطهرين ومن اتبعهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين واللامنين والحمد لله رب العالمين حضرات ادب و احترام کے ساتھ بیٹھے ہیں آپ حضرات یہ محفل ہے اور بزرگوں نے فرمایا ہے با ادب با نصیب بے ادب بے نصیب اس محفل میں اگر بندہ ادب کا مظاہرہ پیش کرتا ہے نا تو اس محفل کی برکت کی بنیاد پر اللہ اس کے مقدر کو بلند کر دیتا ہے اس محفل میں آنے سے مقدر بن بھی جاتا ہے اور آدمی اگر بے ادبی کرے تو مقدر برباد بھی کر دیا جاتا ہے اس محفل میں جیسا کہ میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں عند ذکر الصالحین تنزل الرحمہ جہاں صالحین کا ذکر ہو وہاں پر رحمت کے فرشتوں کی آمد ہوتی ہے سبحان اللہ ہم گناہگار بہت ہیں ابھی خلیفہ شیخ الاسلام حضرت علامہ غلام احمد ربانی سے آپ پوچھیں حضرت یہ بتائیے ہم کو جناتوں کو اپنے بس میں کرنا کیا کیا جائے تو آپ کو چلہ بتائیں گے یہ بتائیں گے تمام طریقہ جناتوں کو اگر بس میں کرنا ہے بہت سارا حربہ آپ کو استعمال کرنا پڑے گا چلہ کرنا پڑے گا آپ کو پھر وہ آپ کے تابع ہو جائیں گے اگر مہربانی کریں گے تو مگر اے مسلمانوں جناتوں کو اگر اپنے بس میں کرنا ہوا تو آدمی چلہ کرتا ہے محنت کرتا ہے بہت کچھ کرنا پڑتا ہے مگر سبحان اللہ نبی کے ذکر پر قربان جاؤ نبی کا ذکر منعقد کر لو تو جنات تو جنات ہیں اللہ کے فرشتے حاضر ہو جاتے ہیں اس میں چلہ نہیں کرنا ہے بس خلوص شرط ہے آپ خلوص و للہیت کے ساتھ میں بیٹھیں تو اس محفل میں اللہ کے نوری مخلوق حاضر ہوتے ہیں تو آپ سوچیں ہم کتنے گناہگار ہیں کتنے بدکار ہیں سیاکار ہیں مگر نبی کا احسان ہم غلاموں پر ہے نبی کا احسان ہم غلاموں پر ہے کہ ہم نے نبی کا ذکر منعقد کر لیا رحمت کے فرشتوں کی آمد ہو گئی سبحان اللہ ابھی آپ نے بہت اچھے انداز میں عنبر بھائی سے اچھے لب و لہجے میں نعت و منقبت کے شعر کو سماعت کیا اللہ تعالیٰ ان کی آواز میں اور برکتیں عطا فرمائے ان کی صحت میں اور برکتیں عطا فرمائے بہت علیل تھے ایسا لگ رہا تھا کہ اب آخری وقت مگر نہیں یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت کا صدقہ ہے سبحان اللہ صدقہ ہے کہ میں نے تو اس حالت میں دیکھا حضرت کو اور باقاعدہ جاوید بھائی دکھاتے رہے ہر مسئلہ پیش کرتے رہے تو ہم لوگوں نے دیکھا تو ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی امید ہی باقی نہیں تھی مگر ان کو ہوش اس نہیں تھا مگر پھر بھی نبی کی نعت زبان پر جاری
तो ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी खूबी है, बहुत बड़ी खुशकिस्मती है। तो हमें और आपको भी चाहिए, अगर इस दुनिया में जिंदा रहो तो रसूलुल्लाह का जिक्र करते रहो। इसलिए अगर रसूल का जिक्र करते रहोगे तो अल्हम्दुलिल्लाह जब तक दुनिया में हो तब तक भी जिंदा रहोगे, मरने के बाद कब्र में भी जिंदा रहोगे। मैं भी कुछ अर्ज करूं उससे पहले आइए हम और आप मिलकर अपने और सारी कायनात के मरकज़े अकीदत मोहसिन इंसानियत कौनैन की जीनत शहरे यारे इरम ताजदारे हरम नौबहारे शफाअत के दूल्हा मुस्तफा जाने रहमत अंधेरी कब्र में काम आने वाले रोजे महशर में हम गुनाहगारों की शफाअत फरमाने वाले मेराज में तशरीफ ले जाने वाले काबे के बदरुद्दुजा कैबा के शमशुद्दुहा शाफ़े रोजे जज़ा दाफ़े जुमला बला जनाबे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह अलैहि तहियतु व सना की मुकद्दस और पाकीज़ा बारगाह में अपनी अपनी अकीदतों मोहब्बतों का खिराज पेश करें और पढ़ें अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफीइना مولانا محمد معدن الجود والكرم صلوا عليه صلاه والسلام عليك يا نبي الله صلى الله عليه وسلم حضرات میں نے آپ سے درود پاک پڑھنے کے لیے کہا مگر آپ لوگوں نے شاید سنا نہیں مگر یاد رکھیے اگر نہیں سنا ہے تو سن لیجئے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اسمعوا اے لڑکے چھکے ہو خاموشی بیٹھو سب لوگ اسمعوا صلاه اهل محبتي وعارفهم نبی فرماتے ہیں کہ میں اہل محبت کے درود کو سنتا بھی ہوں اور انہیں پہچانتا بھی ہوں سبحان اللہ اب اعلی حضرت کی زبانی سن لیجئے اعلی حضرت نے عرض کیا یا رسول اللہ اور کوئی غیب کیا تم سے نیہا ہو بھلا اور کوئی غیب کیا تم سے نیہا ہو بھلا جب نہ خدا ہی چھپا نہیں بولیں گے آپ لوگ اچھا کچھ لوگ تو باہر بھاگ گئے ایسا نہیں ہے क्या आप लोगों को भाई कार्ड कर दिया गया नहीं ऐसा नहीं है आप भी महफिल में बैठी सारे लोग यहाँ बैठे आप लोग बाहर ना जाएं ये कहना है बरकत अल्लाह की मर्जी है और कुछ महा ठीक है मगर ये सरकार की महफिल है इसमें बैठने से आदमी को शिफा मिल जाता है आदमी शिफायाब हो जाता है درود پاک پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک کی فضیلت اور بھی سن لیجئے آپ لوگ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے میرے صحابہ کل قیامت کے دن قیامت کے دن سب سے زیادہ وہ بندہ میرے قریب ہوگا جو دنیا میں مجھ پر کثرت سے درود پڑھتا ہے کل قیامت کے دن سب سے زیادہ قریب وہ بندہ ہوگا جو دنیا میں مجھ پر کثرت سے اور فرمایا گیا جو نبی کریم علیہ السلام پر درود پڑھنا بھول گیا وہ جنت کا راستہ بھول گیا تو درود پاک پڑھنے میں آپ بخیلی سے کام نہ کیا کریں بلکہ درود پڑھا کریں اس لیے جب بزرگوں سے پوچھا گیا عاشقوں کی پہچان کیا ہوگی تو فرمایا عاشقوں کی پہچان یہ ہوگی وہ ہر وقت نبی پر درود پڑھتے رہیں گے کہہ دیجئے سبحان اللہ تو ایک شعر پڑھتا ہوں عمبر بھائی کی موجودگی میں عمبر بھائی کی موجودگی ماشاءاللہ میں بچپن سے سنتے آ رہا ہوں جب میں اس ٹائم فکر ماہیم پڑھ رہا تھا تب بھی میں ان کا بہت بڑا فین تھا الحمدللہ آج بھی ہیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ ان کے عمر میں اور برکت دے اپنے حبیب طبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سماعت کریں چند شعر پڑھتا ہوں دعائیہ کلمات ہیں اور سنیں آپ لوگ کی سجا ہے ایسا تیرا آستا غریب نواز سزا ہے ایسا تیرا آستا غریب نواز سجا ہے ایسا تیرا آستا غریب نواز سجا ہے ایسا سنجا ہے سا تیرا آستا
गरीब नवाज निसार उसे सभी कहे कशा गरीब नवाज निसार उसे सभी कहे कशा गरीब नवाज सजा सजा है ऐसा तेरा सता गरीब नवाज और ये भी शेर तमाम तेरे दयार की रानाइयों का क्या कहना कह दे सुभान अल्लाह तेरे दयार की रानाइयों का क्या कहना तेरे दयार की रानाइयों का क्या कहना अरे तेरे दयार की यो का क्या कहना तेरे दयार की रावणाइयो का क्या कहना तेरा दयार है रश के जिना गरीब नवाज तेरा दयार है रश के जिना गरीब नवाज सजा है ऐसा तेरा सता गरीब नवाज और ये भी शेर मुलाहिदा फरमा रहे हैं आप लोग सुभान अल्लाह तो बोल ही सकते हैं हाँ थोड़ा थोड़ा बोल के सुनिए बोल के सुनिए है ना कि तो बाग शेर खुदा का वो फूल है जिसमें हजरत मौलाए कायनात के नाम पर कह दें सुभान अल्लाह अरे यार कयामत के दिन किसी की चलेगी नहीं अगर चलेगी तो मेरे आका और मेरे आका के खानदान की चलेगी फरमाया बेदम यही तो पांच हैं मकसूदे कायनात खैरुन निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली तो याद रखिए किसी की चलने वाली नहीं है अगर चलेगी तो मेरे मुस्तफा की या मुस्तफा के खानदान की चलेगी और किसी की नहीं चलेगी तो मुस्तफा के खानदान के नाम पर कह दे सुभान अल्लाह अपने अपने माँ बाप के नाम पर कह दे सुभान अल्लाह एक मरतबा अपनी बीवी के नाम पर कह दे देख लो बहुत चालाक चुप हो गया जैसे दुल्हन के नाम आवाज सुनिए शेर सुनिए कि तो बाग शेर खुदा का वो फूल है जिसमें अरे तो बाग शेर तो बाग शेर खुदा का वो फूल है शेर खुदा का वो फूल है जिसमें महक रहा है हर एक गुल सिता गरीब नवाज महक रहा है हर एक गुल सिता गरीब गरीब नवाज और ऐ मुसलमानों याद रखना सरकार सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह तआला अन्हु अल्लाह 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 रब्बुल आलमीन ने इतना करम फरमाया कि अल्लाह तआला ने सरकार गरीब नवाज को 90 साल की जिंदगी अता फरमाई मगर 90 साल में क्या किया उन्होंने तारीख पढ़िए तारीख का मुताला करिए ऐ मुसलमानों 90 साल की जिंदगी में सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह तआला अन्हु का करम ऐसा हुआ आपका मामला ऐसा हुआ आपने इतना शान दिखाया कि 90 साल में 90 लाख को मुसलमान बना दिया है इतना 90 लाख
आप तस्वीर करिए आज हम उनके गुलाम हैं। आज हमारा किरदार क्या है? कोई किरदार नहीं। हम पहली बात तो इल्म से बहुत दूर हैं, हमें इल्मे दीन से कोई मतलब ही नहीं, मगर इल्मे दीन बहुत बड़ी चीज है। अभी मैं कुछ इंशाल्लाह बातें आपके समातों की दहलीज तक पहुंचाऊंगा, सुनेंगे आप। इल्मे दीन इतनी बड़ी चीज है, इतनी बड़ी चीज है कि दुनिया में इल्मे दीन से बढ़कर कुछ है ही नहीं। इल्मे दीन से बढ़कर कुछ है नहीं। शेर सुने आप तमाम हज़रात, कि तुम ही से हिंद में दीने रसूल अकरम की, अरे तुम ही से हिंद रसूल अकरम की, अरे तुम्ही से हिंद में दीने रसूल अकरम की, हरी भरी है सभी टहनियां गरीब नवा, हरी भरी है सभी टहनियां गरीब नवा, सजा है ऐसा तेरा आस्ता गरीब नवा। और ये भी शेर मुलायदा फरमाए, जिसे तू चाहे उसे सल्तनत अता कर दे, जिसे तू चाहे उसे सल्तनत अता कर दे, जिसे तू चाहे उसे सल्तनत अता कर दे, अरे जिसे तू चाहे उसे सल्तनत अता कर दे, अरे जिसे तू चाहे उसे सल्तनत अता कर दे, तुम्हारे कदमों में है कुर्सियां गरीब नवा, तुम्हारे कदमों में है, तुम्हारे पद में है कुर्सियां गरीब नवा, सजा है ऐसा तेरा आस्ता गरीब नवा। दुरूद पाक पढ़ लीजिए, सैयदना व शरीयना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलाम अलैके या नबी अल्लाह। अल्लाह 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 अल्लाह, सुन लीजिए भाई, इंशाल्लाह इंशाल्लाह अहमद नूरी मलिक भाई ने जो चीज कहा है ना, इंशाल्लाह मैं आपके समातों की दहलीज तक पहुंचाऊंगा। और एक बात और बता दूं, आज अल्लामा बरकाती साहब तुल्ला, मैं जहां भी पहुंचा हूं, अंबर भाई जहां भी पहुंचा हूं, लोगों ने उस चीज की फरमाइश जरूर करी है, और वो है मेरे मुस्तफा अली सलाम के खानदान का जिक्र, कि आप शजरे नसब जरूर बयान करिएगा, कुछ बयान करिए चाहे ना करिए, तो ठीक है इंशाल्लाह जरूर बयान करूंगा इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह मौलाना गुलाम अहमद रब्बानी साहब क़िबला हमको ले गए कस्बा चौली। आप बहुत खुश किस्मत हैं, बहुत खुश किस्मत हैं, एक ऐसे आलिम दीन को आपने अपने गांव में इमाम मुंतखब किया, कि अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों को कोई मसला मसाइल का मसला पूछना होता है तो हमारे दोस्तों में से हैं, किसी मसले में फंसते हैं ना तो इन्हीं की तरफ हम लोग रुजू करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप लोग खुश किस्मत हैं यार, मगर एक चीज की कमी है, वो कमी ये है कि बरकाती साहब बोले कि हजरत यहाँ बच्चे पढ़ने नहीं आते, पढ़ने नहीं आते, लोग दुनियावी तालीम की तरफ रागिब हैं, दीनी तालीम की तरफ तवज्जो नहीं करते, मगर याद रखना मुसलमानों, दीनी तालीम अगर ना हो ना तो वही औलाद जब बड़ी होगी ना तो वो तुम्हारी फरमा बरदार नहीं होगी बल्कि नाफरमानी जरूर करेगी, इसलिए उसने दुनिया की तालीम हासिल की है, और दीन की जो तालीम हासिल करता है अल्हम्दुलिल्लाह वो बेअदबी नहीं करता, इसलिए दीन जो है, दीन की तालीम ये अदब सिखाती, क्या सिखाती है,
अदब, तो जरूरी है कि आप दीन से जुड़ें, अपने बच्चों को जुड़ाएं और जोड़ें अपने बच्चों को। चंद बातें मैं पेश करता हूं। पहले कुरान अजीम की आयत करीमा जो तिलावत करी है, आप सुने। कुरान अजीम अल फरकानुल हमीद में अल्लाह तबारक व तआला ने ऐलान फरमाया, या अय्युहल लदीना आमनु तक्वल्लाह व कूनु मअस सादिकीन। जोर से नहीं बोलेंगे नहीं तो ये पैसेंजर ही बना रहेगा। ये मेल कब बनता जब आप लोग बोलिए। ये अंबर भाई पता नहीं कैसे पढ़ दिया आप लोगों के सामने। बोला अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने अंबर भाई को ऐसा नहीं पढ़ देखा, बल्कि जब पढ़ते हैं ना तो पूरा मजमा झूम जाता है यार। अल्हम्दुलिल्लाह आज मैंने इनके अंदर वो इंकलाब नहीं देखा ना, जो पढ़ते जिस लय में पढ़ते अंबर भाई ना। अल्हम्दुलिल्लाह क्यों कोई उठ रहा है, कोई बात कर रहा है, कोई ये कर रहा है, कोई वो कर रहा है, ऐसा ना करें। महफिल का अदब रखें आप लोग। कुरान अजीम में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, या अय्युहल लदीना ऐ ईमान वालो आमनु तक्वल्लाह व कूनु मअस सादिकीन। ऐ ईमान वालो अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, व कूनु मअस सादिकीन और सच्चों के साथ हो जाओ। तो अब इस आयते करीमा में बात बिल्कुल वाज़ह तौर पर खुली बात है। जो ईमान वाला होगा उसके दिल के अंदर अल्लाह का डर मौजूद होगा। अल्लाह का डर मौजूद होगा। अब ऐ मुसलमानों, अगर कोई बंदा ये कहे मैं ईमान वाला हूँ, मैं ईमान वाला हूँ, मगर उसके अंदर खशियत रब्बानी ना हो, उसके दिल के अंदर खौफ खुदा ना हो, तो समझ लेना वो बज़ाहिर मुसलमान तो है मगर मुकम्मल ईमान वाला बंदा नहीं है। बज़ाहिर तो मुसलमान है मगर मुकम्मल ईमान वाला बंदा नहीं। कुरान ने कम साफ साफ बता दिया, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो, तो पता चला जो ईमान वाला होगा वही डरेगा, जो ईमान वाला होगा वही डरेगा। ईमान वाला बन जाओ ना यार। नमाज नहीं पढ़ते हो ईमान वाले हो, रसूलुल्लाह के दीन की तालीम हासिल नहीं करते हो ईमान वाले हो। सुनो, उलमा की ताज़ीम करो, उलमा से करीब रहोगे ना, जब उलमा के करीब रहोगे तो तुम्हें इल्म का मामला मालूम होगा। अगर उलमा से करीब रहोगे तुम्हें दीन सीखने का मौका मिलेगा। याद रखना मुसलमानों, मैंने हदीस शरीफ में पढ़ा, जो बंदा उलमा से दूर हो जाता है अल्लाह की रहमत भी उस बंदे से दूर हो जाती है। जो आलिम दीन से दूर होता है ना, अल्लाह की रहमत भी उसे कैसे? सुनिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, सयाती ज़मानुन अला उम्मती यफिरूना मिनल उलमा वल फुकहा يَهُمُ اللَّهُ يَرْفَعُ الْبَرَكَةُ مِنْ كَسَبِهِمْ وَالثَّالِثَةُ يُخْرِجُونَ مِنَ الدُّنْيَا بِغَيْرِ إِيمَانٍ। उलमा की ताजीम करो, उलमा की ताजीम करोगे ना, तकरीम करोगे ना, तो इल्मे दीन इंशाल्लाह उसकी छींटे जरूर आपको हासिल होंगे। जब आलिमों के दीनदारों के करीब रहोगे तो अपने औलाद को भी दीनदार बनाओगे, जब उनके करीब नहीं रहोगे तो बेदीन रहोगे, जब तुम बेदीन रहोगे तुम्हारी औलाद भी दीन से दूर रहेगी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सयाती ज़मानुन अला उम्मती यफिरूना मिनल उलमा वल्फुकहा। नबी फरमाते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा,
मेरी उम्मत पर एक ज़माना ऐसा आएगा, एक दौर ऐसा आएगा कि मेरी उम्मत के लोग उलमा और फुकहा की जमात से भागेंगे, उलमा से भागेंगे, फुकहा से भागेंगे। अच्छा भागेंगे तो कोई पूछेगा कहाँ जा, रुको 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 कहाँ जा रहे हो, तो क्या जवाब क्या देंगे? ये उलमा की जमात जो है, फुकहा की जमात जो है, ये हम पर पाबंदियां लगाते हैं, हम पर पाबंदियां आयत करते हैं। अच्छा ये बताओ, ये रसूलुल्लाह का दीन क्या किसी आलिम दीन ने बनाया? नहीं, बल्कि ये तो अल्लाह का भेजा हुआ दीन है। इन्ना दीन इंदल्लाह इस्लाम की तफसीर पढ़िए आप, फरमाया ये आलिम दीन ने दीन नहीं बनाया, बल्कि कानून किसने बनाया? मुस्तफा जाने रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। किसने बनाया कानून? थोड़ा बोलिए भाई, बोलिए, नहीं सुनेंगे आप लोग, जब काम की बात होती है आप लोग नहीं सुनते। ऐसा दौर आ गया, यही दौर है भाई, जब जरूरी बात होती है, काम की बात होती है, लोग नहीं सुनते। इसको तवज्जो सुनिए, वरना कयामत में मैं नहीं पकड़ा जाऊंगा, आप पकड़े जाएंगे कि फलानों बुलाए रहो सुनो कहे थे, और फलानवा अपनी बात बताने नहीं आया था, बल्कि रसूलुल्लाह की हदीस बताने आया था, है ना। मैं अपने घर की बात बताने तो आया हूँ नहीं, ना मौलाना गुलाम अहमद रब्बानी के घर की बात बताऊंगा, ना नूरी मलिक भाई उनकी बात बताऊंगा, ना मौलाना आलम साहब की, किसी की नहीं, बल्कि बताऊंगा तो रसूल पाक की बताऊंगा। मैं जो अर्ज कर रहा हूँ इसको सुनिए तवज्जो के साथ में, तवज्जो है, ए लड़के एकदम सही से बैठो, तमीज तमीज अदब से बैठो, अदब से, हाँ अदब की जगह बाबू, घर जाना उपमस करना, हाँ यार अदब से बैठो बाबू, अदब से। मैं अर्ज कर रहा था इसको फिर से सुनिए, फिर से आप लोगों ने तवज्जो नहीं किया, पहले हदीस सुनिए, हदीस सुनकर क्या कहेंगे? क्या कहेंगे हदीस सुनकर क्या कहेंगे? अरे कह दीजिए सुभान अल्लाह, अगर नहीं कह पाते तो हाय अल्लाह ही कह दीजिए। अब सुनिए, मैं अर्ज कर रहा हूँ, माशाल्लाह खलीफा है क्या है, और ऐसे वैसे खलीफा नहीं है, अल्लामा सैयद मदनी मियां दामत बरकातुहुल कुदसिया, फरजंद हुजूर मुहद्दिस आजम हिंद रहमतुल्लाह तबारक व तआला अलैह, अल्लाह अल्लाह, इतने बड़े शायख के आप खलीफा हैं, मौलाना गुलाम अहमद रब्बानी साहब, वाह ये सआदत इनको नसीब हुई, कितनी बड़ी बात है यार। मैं फिर से अर्ज करता हूँ, हदीस सुनिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा सयाती ज़मानुन अला उम्मती यफिरून मिन अलउलमाई वल फुकहा فيبتليهم الله بثلاثة تليات أولاهما يرفع البركة من كسبهم والثانية يسلط الله عليهم سلطانا ظالما والثالثة يخرجون من الدنيا بغير إيمان मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा मेरी उम्मत पर एक दौर ऐसा आएगा, एक जमाना ऐसा आएगा कि मेरी उम्मत के लोग उलमा से और फुकहा की जमात से भागेंगे। अल्लाह अल्लाह, जब वो भागेंगे तो अल्लाह ताला उन भागने वालों पर तीन अजाब नाजिल फरमाएगा, तीन अजाब। वो अजाब क्या है? बहुत तवज्जो सुनिएगा मेरे भाई, बहुत तवज्जो से। पहला अज़ाब उलाहुमा उलाहुमा यरफ़ुल बरकतु मिन कसबिहिम, पहला अज़ाब अल्लाह की जानिब से ये होगा कि अल्लाह उसकी रोजियों में बरकतों को खत्म फरमा देगा।
उसकी कमाइयों की बरकतों को आप तवज्जो करिएगा। यहाँ 50 लोग बैठे बूढ़े बूढ़े, इनसे पूछिएगा आज के 20 साल पहले की बात, ज्यादा दिन की बात नहीं है, 20 साल पहले की बात है। कमाने वाला घर में एक था, कितना था, और खाने वाले कितने थे, 20 थे, कितने थे, सही है ना, मगर आज कमाने वाला 20 है मगर माँ बाप को नहीं खिला पाता। हदीस शरीफ में है अल्लाह ताला उनकी रोजियों की बरकतों को खत्म फरमा देगा। अरे मुसलमानों याद रखना, आज हम कमाते बहुत हैं मगर हमारी रोजियों की बरकतों को अल्लाह ताला ने खत्म फरमा दिया है, अल्लाह ने उठा लिया है। अब आप तवज्जो फरमाइएगा, दूसरा अजाब क्या होगा, दूसरा मामला क्या होगा, अल्लाह ताला ऐसे लोगों पर जालिम बादशाह मुसल्लत फरमाएगा। अच्छा ये बताइए, जालिम ये किसके करतूत हैं? मेरे नबी ने 1444 साल पहले जो ऐलान फरमाया था, आज जाहिर हो रहा है कि नहीं हो रहा है? अच्छा ये बादशाह मुसल्लत कैसे हुआ? हम लोग उलमा से भाग रहे हैं, दूर ना फकहा से भाग रहे हैं। ए मेरी माँ बहने खामोश खामोश हो जाओ, अल्लाह रसूल के वास्ते खामोश हो जाओ, जिसको जिसको मरना वो खामोश हो जाए, जिसको जिसको मरना है वो खामोश हो जाए, वरना कोई बात नहीं। सुनिए भाई, तवज्जो सुन लीजिए, कुछ बातें सुन लीजिए, जरूरी बातें, ये सब बहुत जरूरी बातें हैं, है ना मेरे भाई, तवज्जो अगर आप सुनेंगे, इतने लोग बैठे हैं, अगर एक बंदे ने अमल कर लिया तो आपके गांव का जलसा कराना कामयाब, वरना आप लोगों ने बहुत मेहनत करी ना, सारे उलमा को मदऊ किया, खाना लोगों को खिलाया, किसके लिए, ताकि हमारे मरहूमीन को इसका सवाब मिल जाए और गांव वालों के घरों में बरकतों का माहौल पैदा हो जाए, इसलिए तो आपने किया ना, और सरकार अताए रसूल का फैजान मिल जाए हम लोगों को। मगर इस तरीके से थोड़ी मिलेगा कि आप लोग प्रोग्राम कर लिए, अमल नहीं किए, ऐसे नहीं मिलेगा, अमल भी करो यार। मैं अर्ज कर रहा था अल्लाह अल्लाह, मेरे मुस्तफा अली का सलाम इरशाद फरमाते हैं, वंसानियतु युसल्लिकुल्लाहु अलैहिम सुल्तानन जालिमा। और दूसरा मामला ये होगा, दूसरा अजाब ये होगा अल्लाह की जानिब से, अल्लाह ताला ऐसे भागने वालों पर जालिम बादशाह मुसल्लत फरमाएगा। तीसरी चीज सुनिए, तीसरी बात, मेरे आका अलैहि सलाम इरशाद फरमाते हैं, वस्तालिनतु युखरिजूना मिनद दुनिया बिगैर ईमान। और तीसरी चीज ये कि जब वो मरेगा तो अल्लाह ताला उसको बेईमान उठाएगा। बेईमान कौन सा ऐसा मुसलमान है कि जो बेईमान होकर मरना चाहता है? कोई नहीं चाहता, हर आदमी चाहता है मैं ईमान पर मर जाऊं, मेरा खात्मा ईमान पर हो जाए। तो ऐ मुसलमानों, खात्मा ईमान पर कब होगा? जब आलिम दीन के करीब रहोगे। खात्मा ईमान पर कब होगा? जब फुकहा के करीब रहोगे। खात्मा ईमान पर कब होगा? जब परहेजगारों के दरमियान रहोगे। खात्मा ईमान पर कब होगा? जब दीनदारों के दरमियान रहोगे। अगर तुम दीनदारों के दरमियान रहोगे, उलमा के दरमियान रहोगे, अदा वालों के दरमियान रहोगे, तो याद रखना जो तुम्हारी औलाद होगी वो भी दीनदारों के साथ रहेगी। अगर तुम रहोगे तुम्हारी औलाद भी रहेगी। तू उखम जीवन के साथ रहो तो उन्हों उखम जीवन के साथ। सीधी सी बात यार, तुम सजदा करोगे ना सजदा, तुम्हारी औलाद भी सजदा करेगी। तुम कुरान की तिलावत करोगे, कुरान मामूली समझते हो यार, कुरान मामूली चीज है, अपनी औलादों को कुरान पढ़ाओ, रसूलुल्लाह के दीन की तालीम दिलाओ। सरकार गरीब नवाज रजी अल्लाह अन्हु का महफिल मनाने वालों, गरीब नवाज ने इल्मे दीन रसूलुल्लाह की खातिर आपने संजर को खैराबाद कह दिया,
आपने संजर को खैराबाद कह दिया, अपने घर को खैराबाद कह दिया, सब कुछ राहे मौला में कुर्बान कर दिया, गरीबों में फकीरों में तकसीम कर दिया। आज हम हमारे पास दौलत है, सहूलत है, गांव में मदरसा है, सब कुछ है, आलिम है, सब कुछ है, दीन सीखने का बहुत अच्छा आसान तरीका है, फिर भी करीब नहीं जा रहे। क्या चाहते हो कि अल्लाह का अज़ाब आ जाए? ऐसा ना करिए, बल्कि सुनिए सुनिए, जब बंदा कुरान पढ़ता है, जब बंदा कुरान अज़ीम की तिलावत करता है, तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, जब बंदा कुरान की तिलावत करने लगता है, जब कुरान की तिलावत करने लगता है, तो उस तिलावत करने वाले के दिल का ताल्लुक मदीने वाले मुस्तफा के दिल के साथ जोड़ दिया जाता है। दिल का ताल्लुक सीधे मदीने वाले मुस्तफा के साथ जोड़ दिया जाता है। अल्लाह कितनी बड़ी बात है। कुरान की तिलावत करो, अपनी औलादों को कुरान अज़ीम की तालीम के लिए कोशिश करो, उन्हें अगर कोशिश करोगे ना, फायदा क्या होगा मालूम है? फायदा क्या मालूम? अगर आपकी औलाद रसूलुल्लाह के दीन की तालीम अगर हासिल कर ली गई ना, फायदा क्या होगा? तुम मर जाओगे, सबको मरना है, मरना सबको है। अगर औलाद दीन की तालीम हासिल करी है, उससे फायदा ये होगा, वही औलाद जब नमाज पढ़ेगी ना, क्या पढ़ेगी? बोलो भाई, क्या पढ़ेगी? नमाज। तो नमाज में क्या पढ़ती है? नमाज की हालत में वही औलाद पढ़ेगी, रब्बना वफिर ली, रब्बना वफिर ली वली वालिदैया वलिल मुमिनी। اے رب ذل جلال اللهم ربنا اغفر لي اے پروردگار میری مغفرت فرما ولی والدیا اور میرے ماں باپ کی مغفرت فرما ولی المؤمنین اور تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما آپ توجہ کیجیے گا एक तरफ नमाज का मामला है, एक तरफ अल्लाह की इबादत हो रही है, एक तरफ अल्लाह की इबादत है, एक तरफ सजदा है, एक तरफ रुकू है, एक तरफ अल्लाह को राजी किया जा रहा है, और दूसरी जानिब हालत नमाज में अपने लिए और अपने माँ बाप और तमाम मुसलमानों के लिए मगफिरत की दुआ हो रही है। हालत नमाज में सोचिए कितनी बड़ी बात है यार, औलाद दीन की तालीम दिलाओ, नहीं दिलाओगे वही औलाद साल भर में जब आएगा शबे बरात क्या आएगा? तो गांव वाले जाते हैं, कहेंगे ला हम चला जाइए अपने अम्मा अब्बा कब्र पे, जाइए खड़े को जानते नहीं है। हाँ सही बता रहे, मैंने बहुत से लोगों को देखा है, कुछ नहीं आता है खड़े। अरे यार कुरानी आयत पढ़ के तब दुआ करो, अल्लाह दुआ कबूल फरमा लेगा भाई। दुनिया को तुमने बसा लिया है, दुनियादार बन के खड़े हो और रब की बारगाह में इल्तिजा कर रहे हो, तो दुनियादारों की इल्तिजा कबूल नहीं की जाती, दीनदारों की इल्तिजा कबूल की जाती। दीनदार बनो, और दीनदार कब बनोगे? जब अपनी औलाद को दीन की तालीम के लिए कोशा रहोगे। आप सुनिए बात आ गई दीन की, दीन की बहुत तेजी के साथ मेरे जुमले को आप सुनिएगा, और हो सके तो मेरे जुमले को अपने ज़हन की तख्तियों पर नोट करिएगा भाई। सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रज़ियल्लाहु तबारक व तआला, बचपन की आदत क्या थी आपकी मालूम है?
बचपन की आदत ये थी। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु, बचपन में आपका मामूल ये था, बचपन में आपका तरीका ये था कि अगर घर में रहते तब भी कुरान की तिलावत करते थे, अगर बाग में रहते थे कुरान की तिलावत किया करते थे। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु के वालिद मोहतरम का इंतकाल हो गया। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। जब आपके वालिदैन का साया आपके सर से उठ गया तो आपको एक पंचक्की मिली, एक बाग मिला। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु उस बाग की रखवाली करते, रखवाली करने के बाद अल्लाह अल्लाह जब शाम होती, शाम को अपने घर को वापस पलट आते, अल्लाह अकबर, सुबह जाते तो मोइनुद्दीन चिश्ती क्या देखते कि मेरे बाग में ऐसा लगता है किसी ने झाड़ू पहले ही लगा दिया हो, किसी ने झाड़ू। और जाहिर सी बात है, जब बागीचा कोई बागीचा हो, रात में उसके पत्ते गिरते कि नहीं गिरते। तो सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती बचपन बचपन है, बचपन क्या है, बचपन का दौर है। रात में अपने घर जाते वापस पलटते हैं, देखते रहिए मेरे बाप को साफ किसने कर दिया मेरे आने से पहले। रोज यही मामूल, रोज यही तरीका। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु, अल्लाह अल्लाह आपने इसको देखा, एक दिन हो गया, दो दिन हो गया, जब मुसलसल कई दिन हो गया, सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फैसला किया, आज मैं घर ना जाऊंगा बल्कि आज मैं बाग के अंदर ही सोऊंगा। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु बाग के अंदर आराम फरमाते हैं। जब तहज्जुद का वक्त होता है, तहज्जुद की नमाज के लिए सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु, अल्लाह अल्लाह आप तहज्जुद की नमाज पढ़ते हैं। नमाज पढ़ने के बाद जब आप नमाज से फारिग होते हैं तो आपने क्या देखा कि ऐसा लगता था कोई बंदा चारूब कशी कर रहा है, और चारूब कशी करने की बुनियाद पर पत्तियों के खड़कने की आवाज आ रही है। चारूब कशी यानी झाड़ू लगा रहा कोई। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती समझ के गिरा गया, आ गया कोई, आ गया लगा। तहज्जुद के वक्त उठे हैं, तहज्जुद नमाज पढ़ ली, आपने देखा कोई जारू कशी कर रहा। अच्छा, आप और करीब गए, और करीब गए, आपने पूछा भाई कौन हो, जो भी हो सामने आ जाओ। झाड़ू तो लग रही थी मगर लगाने वाला नजर नहीं आ रहा था। अल्लाह अल्लाह। फिर आप और करीब गए, आपने फिर पूछा भाई कौन हो, जो भी हो सामने आ जाओ। जब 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 दो मर्तबा कहा, सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती रदी अल्लाह तआला अन्हु ने तीसरी मर्तबा इरशाद फरमाया, ऐ मेरी मदद करने वाला, तू मेरे बाग की सफाई कर रहा है, और याद रखना मदद वही करता है जो दोस्त होता है, और दोस्त को दोस्त से पर्दा नहीं करना चाहिए। जो मदद करता है वो दोस्त होता है, और दोस्त को दोस्त से पर्दा। अब जब ये सब हो गया, ये सब हो गया, इतने में छह जिन्नात, कितने जोर से बोलो, कितने छह जिन्नात, लंबे लंबे कदों वाले, बड़े बड़े बालों वाले, बड़ी बड़ी आंखों वाले, अल्लाह अल्लाह उनके सर पर अमामा था, सफेद लिबास था, सामने हाजिर आए और फरमाया, अस्सलाम वालेकुम या मोइनुद्दीन। ऐ मोइनुद्दीन, हम आपकी बारगाह में सलाम पेश कर रहे हैं। ऐ मोइनुद्दीन, हम आपके गुलाम हैं, और ऐ मोइनुद्दीन, हम कोई इंसान नहीं बल्कि हम जिन्नात की जमात में से हैं। क्या कहा, हम जिन्नात की। अच्छा, क्यों मदद कर रहे हो भाई, क्या बात है। कहा, हुजूर मामला बहुत दूर का है। कहा, बता दीजिए। तो उन जिन्नातों ने कहा, हुजूर हम लोग कुरान पढ़ते थे मगर तलफ्फुज़ की गलतियां बहुत थी,
حرف کی غلطیاں ہم سے بہت ہوتی تھیں مگر حضور آپ کا طریقہ یہ رہا کہ آپ جب بھی باغ میں بیٹھتے تھے قرآن کی تلاوت کرتے رہتے قرآن کی تلاوت کرتے رہتے قرآن کی تلاوت کرتے رہتے ہم لوگوں نے آپ کی قرآن تلاوت سن سن کے ہم لوگوں نے اپنا قرآن صحیح کر لیا ہے ہم لوگوں نے اپنا قرآن پڑھنا صحیح کر لیا ہے تو حضور اس اعتبار سے آپ ہمارے استاد ہوئے اور استاد کی خدمت شاگرد پر واجب ہوا کرتی ہے وہ استاد کی خدمت کرے حضور آپ کی وجہ سے ہمیں قرآن عظیم کی تلاوت پڑھنے کا سلیقہ آ گیا طریقہ آ گیا لہذا اتنا تو فرض بنتا ہے کہ ہم آپ کی تھوڑی مدد کر دیں کتنی بڑی بات ہے یار قرآن کی تلاوت کرو تم بھی سرکار معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کا مشغلہ تھا کیا تھا مشغلہ آج ہر آدمی اجمیر کی بارگاہ میں کیوں جاتا ہے کسی کو اولاد چاہیے کسی کو دکان چاہیے کسی کے گھر میں برکت نہیں وہ چاہیے کوئی آصف زدہ ہے مگر اے مسلمانوں کبھی آپ وہاں جانے کے بعد کبھی آپ نے یہ مانگا اے اللہ خواجہ معین الدین چشتی کے تقوی کا ہم کو صدقہ دے دے ان کی عبادت کا ہم کو صدقہ کسی نے مانگا ہر آدمی کو اولاد مانگنے نہیں جاتا ہے ہر آدمی اولاد مانگنے برکت مانگنے یہ نہیں وہ نہیں بنگلہ ہو جائے فلا ہو جائے مگر سنیے سرکار معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلاموں ان کے نام کی محفل کرنے والوں سنو سرکار معین الدین چشتی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ سبحان اللہ آپ کے ایک شہزادے ہیں جن کا نام حضرت خواجہ حسام الدین ہے کہہ دیجئے سبحان اللہ کیا نام ہے ایک ہیں سامبھر شریف میں تو وہ آپ کے شہزادے نہیں بلکہ آپ کے پوتے وہ نہیں بلکہ خواجہ حسام الدین بچپن کی زندگی ہے بہت سارے بچے مدرسے جایا کرتے تھے انہی بچوں کے ساتھ میں سرکار خواجہ حسام الدین بھی علم دین سیکھنے مدرسے جایا کرتے تھے سرکار خواجہ معین الدین چشتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شہزادے ایک دن مدرسے میں پہنچے مدرسے میں پڑھنے کے بعد واپس گھر کو آ رہے تھے کئی بچوں کے ساتھ میں اپنے گھر کو واپس آ رہے تھے اتنے میں راستے میں آپ بے ہوش ہو گئے اللہ بچوں نے آپ کو اٹھایا آپ کے چہرے پر پانی چھڑکا سرکار خواجہ حسام الدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہوش آیا اب ان بچوں نے پوچھا اے حسام الدین کیا ہوا آپ بے ہوش کیوں ہو گئے ان لوگوں نے ان بچوں نے بار بار پوچھا تو خواجہ حسام الدین فرماتے ہیں آج چار دن ہو گئے میں نے کچھ کھایا نہیں ہے آج کتنا دن ہو گیا یہ سرکار خواجہ کی قناعت بیان کرنے لگے کس طریقے سے قناعت والی زندگی تھی ان بچوں نے کہا چار دن ہو گئے آپ نے کچھ کھایا نہیں ہاں ہاں کچھ نہیں کھایا بچے تڑپ گئے اپنے گھر واپس گئے اپنے ماں باپ سے کہا امی جان آج ایسا مسئلہ ہو گیا ہے سرکار معین الدین چشتی کے بیٹے حسام الدین پڑھ کے واپس آ رہے تھے راستے میں بے ہوش ہو کے گر گئے بیٹا کیوں گر گئے چار دن سے کھانا نہیں کھایا گھر میں کھانا نہیں ہے تو کہا کہ کیا معین الدین بھی بھوکے ہیں بھی بھوکے ہیں اللہ اتنا سنا اللہ اکبر محلے والے دنگ ہو جاتے ہیں محلے والے حیرت میں پڑ جاتے ہیں ان لوگوں نے کہا اللہ ہم لوگوں پر کلنک ہے ہم سرکار معین الدین کی بارگاہ میں ہمیشہ لگے رہتے ہیں ہمیشہ لنگر کھاتے رہتے ہیں مگر ہم کو معلوم نہیں تھا کہ سرکار معین الدین چشتی فاقے پر فاقہ کرتے ہیں محلے والوں نے کیا کیا طرح طرح کی نعمتوں کو بنایا تمام ایک سے بڑھ کر ایک کھانا اپنے گھر بنوایا بنوانے کے بعد تھالی میں سجا کر سرکار خواجہ معین الدین چشتی کی خانقاہ میں پہنچے سارے محلے کے لوگ اللہ اللہ جب خانقاہ میں پہنچے نا دستک دیا کہا کون ہے کہا حضور آپ کے غلام دروازہ کھل گیا اندر سے خادم نے دروازہ کھول دیا جب دروازہ کھلا سارے غلام اندر لے کے کھانا پہنچے
भाई ये क्या है? हुजूर खाना है। खाना क्यों लाए? हुजूर हमने सुना आपको बताना चाहिए था कि हम भूखे हैं, हम फाका कर रहे हैं। हुजूर आपने बताया नहीं, हमको मालूम नहीं था। हुजूर आज मालूम हुआ, जब आपके बेटे बेहोश हो गए तब हम लोगों को मालूम हुआ। हुजूर ये खाना हम लोग लेके आए हैं, इसको कबूल फरमा लीजिए। इतना सुना सरकार मुईनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु, अल्लाहू अकबर अल्लाहू अकबर, आप खामोश हो जाते हैं। आपने फरमाया खाना है, आपने सबके खाने को कबूल फरमा लिया। क्यों कबूल किया? इसलिए अल्लाह की नेमत है, अल्लाह की नेमत है। आपने उन सारे खाने को कबूल किया, आपने खाना खा लिया। खाना खाने के बाद जब सारे मोहल्ले के लोग अपने अपने घरों को वापस चले जाते हैं, सरकार मुईनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह तआला अन्हु वापस अपने घर को वापस पलटे। पलटने के बाद आपने अपने घर वालों को इकट्ठा किया, अपने घर वालों को, अपने बेटों को इकट्ठा किया। इकट्ठा करने के बाद आपने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे घर वालों ये बताओ मेरे और मेरे रब के दरमियान जो राज था उस राज को लोगों में किसने फैला दिया है? जो मेरे और मेरे रब के दरमियान राज था उस राज को कौन फैला के मोहल्ले में आया है? हाजिर हो सरकार। ख्वाजा हिसामुद्दीन सामने हाजिर है। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती फरमाते हैं, हिसामुद्दीन तूने मोहल्ले में बताया? हाँ हुजूर हमी ने बताया। तो कहा मैं फाका करता हूँ अपने रब की रजा के लिए, मैं भूखा रहता हूँ अपने रब की रजा के लिए, लिहाजा जिसको मेरे फाके बर्दाश्त नहीं, मेरे घर के फाके बर्दाश्त नहीं, वो मेरी घर के छत के नीचे नहीं रह सकता। लिहाजा ऐ हिसामुद्दीन निकल, दोबारा अब अपनी जिंदगी में मेरी निगाहों के सामने नहीं आना। तारीख बताती है कि सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने सरकार हिसामुद्दीन का हाथ पकड़ा। हाथ पकड़ने के बाद घर से बाहर किया, अल्लाह अकबर। बाहर निकलने के बाद सरकार ख्वाजा हिसामुद्दीन का कभी कोई पता ही न चला कि वो गए तो कहां गए। ये कनाअत वाली जिंदगी, अपने बच्चे को भी कुर्बान कर दिया। भूखा, अगर आदमी भूखा रहे अपने रब के रजा के लिए, अगर कोई औलाद नाफरमानी कर दे, औलाद निकाल दे, कोई मतलब नहीं। आज आदमी रसूलुल्लाह के दीन की तालीम से दूर है, फिर भी कोई फर्क नहीं। हमें और आपको कोई तवज्जो नहीं, हमें और आपको कोई परवाह नहीं। चाहे औलाद जहन्नम का ईंधन बन जाए, कोई परवाह नहीं। कुरान अजीम में है अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, जहन्नम से तुम्हें बचने का और तुम्हारी आल औलादों को बचने का अल्लाह ताला ने हुक्म सादिर फरमाया है। लिहाजा ऐ ख्वाजा के गुलामों, अपने आप को जहन्नम की आग से बचाओ और अपने अहले अयाल को भी बचाओ। मगर कब बचोगे? जब रसूलुल्लाह के दीन की तालीम तुम्हारे दिल के अंदर मौजूद होगी तब। दुनियावी तालीम हासिल कर लो, कुछ भी हो जाए, मगर इल्मे दीन ऐसी चीज होती है ना। अल्लामा इमाम फखरुद्दीन राजी से पूछो, कहे तो सुभान अल्लाह। मैं जानता हूँ आप लोग थक गए, बस यही आखिरी जुमला, फिर उसके बाद मैं शजरे नसब बयान कर दूं, फिर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म इंशाल्लाह कर दूं। आज मैंने सोचा था कि मौलाना गुलाम अहमद रब्बानी बरकाती दामत बरकातहुमुल कुदसिया के मुक्तदी इंशाल्लाह बहुत लुत्फ अंदोज होकर सुनेंगे, मगर नहीं, आपकी हालत को देखने के बाद मेरी हालत खुद खराब होती जा रही है, लिहाजा आप परेशान ना हो, बस चंद बातें आप सुन ले। मैं अर्ज कर रहा था इल्मे दीन, इल्मे दीन, इल्मे कुरान बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज है, बहुत बड़ी चीज। अब अल्लामा इमाम फखरुद्दीन राजी से पूछो, राजी से भाई तवज्जो है मेरे भाई, तवज्जो, सारे लोग मेरी तरफ मरकूज हो जाए यार। जो मैंने खाना खाया कम से कम हक तो अदा हो जाए, और आप लोगों ने गांव भर मिलके खाए हैं सुभान अल्लाह। अरे गांव तो गांव, गैर गांव वाले खाए नहीं सुभान अल्लाह। सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती का फैजान बट रहा है यार, है ना। यहाँ सब गुलाम बैठे, तो गुलाम का मतलब ये होता है गुलाम, जब जब आका का जिक्र होना तो गुलाम इतना मस्ती के साथ सुने कि उसकी तवज्जो सिर्फ रसूलुल्लाह के जिक्र ही पर हो। अब
तवज्जो है, सुनिए, अल्लामा इमाम फखरुद्दीन राजी अल्लाह अल्लाह बहुत बड़े मुफस्सिर का है, बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, बहुत बड़े मुफस्सिर, बहुत बड़े आलिम दीन, बहुत बड़े अल्लाह के नेक बरगुजीदा बंदे हैं। अल्लामा इमाम फखरुद्दीन राजी रजी अल्लाह तआला अन्हु का गुजर हुआ कब्रिस्तान से आपका गुजर होता है तो आपने क्या देखा? कब्रिस्तान के तमाम मुर्दे अपनी अपनी कब्रों से बाहर निकल कर आपस में कुछ छीना छपटी कर रहे हैं। यानी कब्रिस्तान से गुजर हुआ आपका हुआ तो आपने क्या देखा कि मुर्दे लोग अपनी अपनी कब्रों से बाहर निकले हैं और आपस में कुछ छीन झपट कर रहे हैं और करीब गए, सोचा यार कहीं कयामत तो नहीं आ गई, ये मुर्दे अपने अपनी कब्र से बाहर आ गए, कहीं कयामत तो नहीं आ गई। उन मुर्दों के करीब जाते हैं और कहा, ऐ अहले ऐ शहरे खमोशा के लोगों, ये बताओ कि कयामत तो नहीं आ गई, तुम लोग अपनी अपनी कब्रों से बाहर क्या कर रहे हो? उन लोगों ने जवाब दिया, ऐ राजी याद रखना अभी कयामत नहीं आई है, बल्कि बात ये है आज से तकरीबन 2 साल पहले इसी कब्रिस्तान से एक नेक बंदा गुजरा था, उस बंदे ने 3 मर्तबा कुल हुवल्लाहु अहद पढ़कर उसका सवाब तमाम कब्रिस्तान वालों के हवाले कर दिया था। आज 2 साल हो गए सूरे इखलास का सवाब हम लोग लूट रहे हैं मगर खत्म नहीं हो रहा है। 2 साल हो गए तो अपनी औलादों को जब रसूलुल्लाह के दीन की तालीम देखो, मरने के बाद अगर उस औलाद ने सूरह फातिहा पढ़ के सूरह इखलास पढ़ दिया, तुम्हारे रूह को उसका इसाले सवाब कर दिया ना, तो तुम्हारा जिंदगी कामयाब, तुम्हारा दुनिया में भी रहना और कब्र में भी रहना कामयाब, तब तुम कब्र में लेटे रहोगे बहुत खुश होगे। और याद रखना एक रवायत में मैंने पढ़ा, हर शबे जुमा को, क्या चीज शबे जुमा किसे बोलते हैं? जुमेरात गुजर कर, दिन गुजर कर, जुमेरात का दिन गुजर कर, जब मगरिब के बाद रात लग जाती है ना उसको शबे जुमा कहा जाता है। हर शबे जुमा को रूहें घर पर आती हैं, देखती हैं कि हमारे घर वाले किस हालत में हैं, घर वालों को पुकारती हैं, ऐ घर वालों मेरे ऊपर रहम करो, सदका करो, इसाले सवाब करो, मेरे ऊपर रहम करो। आजकल की औलाद क्या करती है? मोबाइल में फंसी है, 12 बज गए, करते करते इधर से उधर, इधर से उधर, ये करते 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 12 बज गए, नींद नहीं आ रही है। सुबह कब उठेगी? सुबह कब उठेगी? जब सूरज निकल आएगा, सूरज तुलू हो जाएगा 8-9 बजे करीब उठेगी। फिर क्या आलिम साहब के पास पहुंचे, हजरत बहुत बीमारी है, वो दिल में घबराहट बहुत है। अरे मर्दूद घबराहट कैसे ना हो जब रात में 12 बजे तूने मोबाइल पर अपना टाइम पास किया है, दुनिया के तमाम फहाशी नजारे को तुमने मुलाहिजा किया है, फिर कहते हो घबराहट है। अरे सुन लो, घबराहट को अगर खत्म करना है तो कुरान से पूछो, कुरान अजीम में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अल्लाह के जिक्र से कल्ब को सुकून हासिल होता है, घबराहट नहीं होती। क्या होता है? सुकून। तो हर आदमी को सुकून चाहिए कि नहीं चाहिए? पैसे से सुकून मिलता है, दौलत से सुकून मिलता है? अगर दौलत से सुकून मिलता, नमरूद को सबसे ज्यादा सुकून होना चाहिए, फिरौन को सबसे ज्यादा सुकून होना चाहिए, हामान को सबसे ज्यादा सुकून होना चाहिए, शद्दाद को सबसे ज्यादा सुकून होना चाहिए। पता चला इन हजरात की, इन लोगों की जिंदगी को देखकर हमें सबक मिल गया कि दौलत से सुकून नहीं मिलता, अल्लाह अल्लाह शोहरत से सुकून नहीं मिलता, सुकून मिलता है तो अल्लाह के जिक्र से और उसके हबीब के जिक्र से। तो जब जिक्र वाला खुद बनोगे, अपनी औलाद को बनाओगे, तब तुम्हें सुकून मिलेगा। यार सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह अन्हु, उन्होंने अपनी सारी जिंदगी राहे मौला में कुर्बान कर, और मेरे मुस्तफा अली सलाम के खानदान का जिक्र सुना दिया। आला हजरत सरकार मोइनुद्दीन चिश्ती नजीबुद्दरफैन है, क्या है?
नजीब तरफ़ैन हैं, आप हसनी भी हैं और हुसैनी भी हैं, आप हसनी सैयद हैं और हुसैनी भी हैं। कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी बात है। और सरकार ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रजी अल्लाह तआला अन्हु, ये गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु के बहुत करीबी रिश्तेदार भी हैं। अब आला हजरत फरमाते हैं, या रसूल अल्लाह तेरी नस्ले पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना नूर का। याद रखना मुसलमानों, मेरे मुस्तफा के खानदान का मामला ऐसा है। अल्लाह अल्लाह, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, मेरे खानदान के जैसा किसी का खानदान नहीं है, और कयामत तक, कयामत तक मेरे खानदान के जैसा किसी का खानदान नहीं हो सकता है। क्या फरमाया, मेरे खानदान के जैसा किसी का खानदान नहीं है, और कयामत तक मेरे खानदान के जैसा किसी का खानदान। और मेरे आका फरमाते हैं, मेरे खानदान में कोई बेनिकाह नहीं आया, कोई बेनिकाह, तवज्जो, कोई बेनिकाह। हाय अल्लाह, कितनी बड़ी बात है। और आजकल तो माहौल उल्टा हो गया, आजकल लोग खुराफात में इतने मुलव्वस हैं कि मेरे आका उस दौर में, उस दौर में अल्लाहु अकबर, मेरे आका ने फरमाया कि मेरे खानदान में कोई बेनिकाह नहीं आया। और आज के दौर में लोग क्या करते हैं, ज्यादा कोर्ट मैरिज पहले के लिए, तौबा तौबा, निकाह बाद में हो गया, कोर्ट मैरिज पहले के लिए, यानी शरीयत को बाद में लागू करते हैं लोग। काश तूने या हमने शरीयत मुस्तफा पर पहले ही अमल किया होता तो दुनिया की रुसवाई से, दुनिया की जिल्लत से बच गए होते। जो शरीयत पर अमल करता ना, अल्लाह उसको रुसवा होने। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत तवज्जो के साथ सुनिएगा, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, मेरे खानदान में, मेरे खानदान में कोई बेनिकाह नहीं आया। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने अपने खानदान का जिक्र किया, मेरे नबी ने अपने शजरे का जिक्र किया, मेरे मुस्तफा ने अपने नसब नामे का जिक्र किया, इरशाद फरमाते हैं, ऐ मेरे सहाबा, हजरत सैयदीना अबुल बशर, आदम अलैहि सलाम, आदम अलैहि सलाम, आदम के बेटे शीश, शीश के बेटे अनुस, अनुस के बेटे कैनान, कैनान के बेटे महलाइल, महलाइल के बेटे यारब, यारब के बेटे इदरीस, इदरीस के बेटे मुतवस्सलिक, मुतवस्सलिक के बेटे लामक, लामक के बेटे नूह, नूह के बेटे शाम, शाम के बेटे सालिक, सालिक के बेटे आबिर, आबिर के बेटे सालिक, सालिक के बेटे सारूक, सारूक के बेटे नाहूर, नाहूर के बेटे तारिक, तारिक के बेटे हजरत सैयदीना इब्राहिम खलीलुल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह के बेटे हजरत इस्माइल ज़बीहुल्लाह, हजरत इस्माइल के बेटे कैदार, कैदार के बेटे इहाम, इहाम के बेटे इतनाद, इतनाद के बेटे यलजल, यलजल के बेटे हमदान, हमदान के बेटे उबैद, उबैद के बेटे अबकर, अबकर के बेटे आईफी, आईफी के बेटे माखी, माखी के बेटे नाहिश, नाहिश के बेटे ताबिक, ताबिक के बेटे यदला, यदला के बेटे यलदास, यलदास के बेटे सलामान, सलामान के बेटे हुमैसा, हुमैसा के बेटे अदनान, अदनान के बेटे मोहद, मोहद के बेटे नजार, नजार के बेटे मुजीर, मुजीर के बेटे इलियास, इलियास के बेटे मुद्रिका, मुद्रिका के बेटे खुजीमा, खुजीमा के बेटे केनाना, केनाना के बेटे नजर, नजर के बेटे मालिक, मालिक के बेटे कुरैशी, कुरैशी के बेटे बहर, बहर के बेटे गालिब, गालिब के बेटे लुई, लुई के बेटे काब, काब के बेटे मुर्रा, मुर्रा के बेटे किलाब, किलाब के बेटे कुसई, कुसई के बेटे अब्दे मन्नाब, अब्दे मन्नाब के बेटे हाशिम, हाशिम के बेटे अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह के बेटे हुए हुजूर मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब नहीं समझ आया, आप लोग बोले ही, अभी मैं पूछता आप लोगों से, आप लोगों से पूछ लेता कि आपके लकड़दादा का क्या नाम है,
पकड़ दादा का क्या नाम है, चकल दादा क्या नाम है, अधड़ दादा क्या नाम है, तो आप नहीं बता पाते। और मैंने हुजूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शजरा, उनका खानदान इख्तिसारन आपके समातों की दहलीज तक पहुंचाया, मगर फिर भी आप खामोशी बैठे। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। अरे आशिक जो होता मचल जाता है कि मेरे मुस्तफा के खानदान का जिक्र हो रहा है। आप सुनिए, मेरे मुस्तफा का खानदान, सुभान अल्लाह, मेरे मुस्तफा का खानदान, उसी खानदान के चश्मो चिराग सरकार गौसे आजम भी हैं, उसी चश्मो उसी खानदान के चश्मो चिराग सरकार अताए रसूल भी हैं। कह दे सुभान अल्लाह, तो सुन लीजिए। अल्लाह अल्लाह, हजरत अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अब्दुल्लाह, अब्दुल्लाह के बेटे हुए हुजूर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की बेटी हजरत सैयदा आबिदा तैयबा फातिमा, फातिमा के बेटे हजरत इमाम हसन, इमाम हुसैन, इमाम हसन, फातिमा के बेटे हजरत इमाम हुसैन, इमाम हुसैन के बेटे हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बेटे हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर, उनके बेटे हजरत इमाम जाफर सादिक, उनके बेटे हजरत इमाम मूसा काज़िम, उनके बेटे हजरत इमाम तबी, इमाम तबी के बेटे हजरत इमाम इमाम नकी के बेटे हजरत इमाम अली रज़ा, रज़ा के बेटे हजरत सैयदना अब्दुल करीम, अब्दुल करीम के बेटे हजरत सैयदना अब्दुल रहमान, अब्दुल रहमान के बेटे हजरत सैयदना यहया, यहया के बेटे हजरत सैयदना अब्दुल्लाह गाजी, अब्दुल्लाह गाजी के बेटे हजरत शेख अबू सालेह मूसा जंगी दोस्त, उनके बेटे हीरे पीरा मीरे मीरा खुतबे रब्बानी शहबाज़े लामाकानी क़िंदीले नूरानी महबूबे सुभानी सैयदिना शेख अब्दुल कादिर गौसे आजम दस्तगीर। आला हजरत अज़ीमुल बरकत ने अल्लाह अल्लाह इसी तरफ आपने कलम चलाया, अर्ज किया या रसूल तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर तेरा सब घराना नूर का, ना मेरे नबी का जवाब है ना नबी के खानदान का जवाब। आला हजरत अज़ीमुल बरकत ने अल्लाह अल्लाह अर्ज किया हुजूर आप ला जवाब है, आपका खानदान ला जवाब। क्या फरमाया हुजूर आप तो ला जवाब है आपका, इसीलिए बेदम साहब ने कहा था बेदम यही तो पांच हैं, मकसूदे कायनात खैरुन निसा हुसैन हसन मुस्तफा अली, या अय्युहल लदीना आमनु तक्कुल्लाह वकूनु मअस सादिकीन, ऐ ईमान वालों अल्लाह से डरो और सच्चों के साथ हो जाओ। मौलाए कदीर की बारगाह में दुआ है, मौलाए कदीर मेरे चंद जुमलों को अपनी मुकद्दस बारगाह अजमत में कबूल फरमाए, और जिन जिन हजरात ने शिरकत करी है अल्लाह सबकी हाजिरी को अपने महबूब के जिक्र की बरकत से कबूल फरमाए। सलाम।